ऐसी आंधियाँ चलना 1965-70 में कॉमन बात थी। यूँ ही शाम हुई ऐसी आंधी, लाल आंधी बन के आ जाती थी, लाल चारों तरफ, और हम घरों में दौड़ जाते थे। 1960-65 में शाम को 4 बजने 3 बजने लाल आंधी, तब कोई बिजली नहीं, कोई पानी नहीं, घरों में दुबक के बैठ जाते थे, बस कोई चारा नहीं। ये देखो स्पीड इतनी होती थी आंधी की कि पूछो यहाँ। और 60 साल बाद भी यही पोजीशन है आज 2025 में। इंटेंसिटी कम हो गई, इसकी टाइप कम, लेकिन आंधी उसी तरह चलती है।